बताओ इसमें से कौन बड़ा है, 4 की पावर 3 की पावर 2, 4 की पावर 3 होल की पावर 2, इसमें कौन बड़ा है? तो देखिए आपका ये हो जाएगा 4 की पावर 3 की पावर 2 कितना होता है 9, और ये हो जाएगा आपका 4 की पावर 3 इंटू 2। सो ये आपका हो गया 4 की पावर 9 और ये हो गया 4 की पावर 6। बोलिए कौन बड़ा है, 4 की पावर 9 की 4 की पावर 6? ऑफ कोर्स 4 की पावर 9 बड़ा होगा ना। अगर यहाँ पे ब्रैकेट लग गया तो फिर ये पावर होती है मल्टीप्लाई, ब्रैकेट नहीं है, यानी कि ये 2 सिर्फ 3 की पावर है।